बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर नज़ीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन किराम, पाकिस्तान के आर्मी चीफ सऊदी अरब पहुंचे हैं, जहां उन्होंने न सिर्फ सऊदी हुकाम के साथ अहम तरीन मुलाकातें की हैं, बल्कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के दौरे के हवाले से भी एक होमवर्क किया है, एक ऐसी राह हमवार की है ताकि एक काफ़ी अरसे बाद जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान आला तरीन सतह पर मुज़ाकरात और मुलाकात होने जा रही है, उसे नतीजा खेज़ और मुफीद बनाया जा सके। तो आप जानते हैं कि कोई भी मुलाकात हो, उससे पहले जो है वो इस तरह के हालात पैदा किए जाते हैं ताकि ये फ्रूटफल जो मुलाकात है उसका नतीजा दोनों ममालिक के लिए फ़ायदेमंद साबित हो। तो यही कुछ हमारे आर्मी चीफ कर रहे हैं। और आप ये भी जानते हैं कि पिछले कई सालों के दौरान जब भी रियासत पाकिस्तान को ज़रूरत पड़ी है और हुकूमत को मुश्किल दरपेश आई है, तो हमारी आर्मी चीफ ने और हमारे इस्टेब्लिशमेंट ने एक अहम और फैसला कुन किरदार अदा किया है। तो पिछले कई महीनों के दौरान जब सऊदी अरब और पाकिस्तान के दरमियान एक डेडलॉक किसी कैफियत थी, तो इस जमूद को तोड़ने के लिए भी हमारी इस्टेब्लिशमेंट का किरदार पूरी कौम के सामने है। यही वजह है कि आर्मी चीफ सऊदी अरब पहुंचे हैं ताकि सऊदी हुकाम के साथ, सऊदी जो वहाँ की मिलिट्री की आदत है उनके साथ गुफ्त शरीद करके इमरान खान की जो विज़िट है उसे कामयाब बनाया जा सके। अब सरकारी तौर पर यह बताया गया है कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान कल 3 रोज़ा दौरा पर सऊदी अरब जा रहे हैं। तो यकीनन ये एक बहुत अहम तरीन विज़िट है। इसकी कई जहतों के हवाले से अहमियत है। एक तो यह है कि पिछले कई महीनों के दौरान जो हमारे दरमियान एक लाताल्लुकी का एक रिश्ता बना हुआ था उसे ख़त्म करना है। दुनिया में यह तासुर पाया जा रहा था कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात इंतहाई कम तरीन सतह पर पहुँच चुके हैं। इस तासुर को भी दूर करना है। और फिर यह है कि आप जानते हैं कि अगर सऊदी अरब को ज़रूरत पड़ी है तो पाकिस्तान ने हमेशा सऊदी अरब की दिफाई महाज पर मदद की है। इसी तरह माली तौर पर, इक्तिसादी तौर पर और मुआशी महाज पर जब भी पाकिस्तान को ज़रूरत पड़ी है, सऊदी अरब ने दिल खोल कर अपनी पाकिस्तानी भाइयों की मदद की है। और बहुत सारे लाखों की तादाद में पाकिस्तानी सऊदी अरब में रहते हैं जो अरबों डॉलर का सरमाया जो है ज़र मुबादला हर साल पाकिस्तान भेजते हैं, जिससे न सिर्फ उनके ख़ानदानों की कफालत होती है बल्कि पाकिस्तान का जो एक बजट है उसमें जो डेफिसिट है वो भी पूरा होता है। तो अब ये करीन क्यास यही है कि इस दौरे के दौरान न सिर्फ माजी करीब की वो तलखियाँ जो सऊदी अरब और भारत के दरमियान ताल्लुकात के जो एक इंतहाई खुशगवार ताल्लुकात बन गए थे और सऊदी अरब ने पाकिस्तान को जलावा देने के लिए ये ताल्लुकात मज़ीद गहरे बना लिए थे, न सिर्फ उन ताल्लुकात की कशीदगी को ख़त्म किया जाएगा बल्कि पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान ताल्लुकात में मज़ीद निखार आएगा। इसके अलावा जो अहम तरीन बात यह है वो ये कि अब सऊदी अरब को भी अदराक हो चला है कि ईरान के साथ खाम खा की मखासमा से सऊदी अरब को कोई फ़ायदा नहीं हुआ, बल्कि उसके अरबों डॉलर्स ज़ाय भी हुए हैं और उसकी जो कौमी खुद मुख्तियारी है उसके आगे भी सवालात उठे हैं। और फिर वो मगरबी ममालिक और इसराइल के भी मरहून मिन्नत बने हैं। इससे बेहतर है कि सऊदी अरब ईरान के साथ अपने मामलात को ठीक कर ले। यही वजह है कि सऊदी क्राउन प्रिंस ना सिर्फ ईरान के साथ अच्छे खुशगवार ताल्लुकात के लिए उनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं बल्कि ईरान के साथ नेक ख्वाहिशात का इजहार भी कर रहे हैं। अब पाकिस्तान का एक किरदार बनता है, क्योंकि पाकिस्तान की हमेशा ये ख्वाहिश रही है कि फ़िरका वारियत मिल्लत इस्लामी को तकसीम कर रही है। हमें यकजहती के साथ आगे बढ़ना चाहिए। अब पाकिस्तान और हमारी जो इस्टेब्लिशमेंट है, हमारे आर्मी चीफ और इमरान खान ये कोशिश करेंगे कि जिस तरह भी हो सऊदी अरब और ईरान के दरमियान जो इख्तलाफात हैं उन्हें ख़त्म किया जा सके और इख्तलाफात की बजाय इन दोनों ममालिक के दरमियान ताल्लुकात को मज़ीद खुशगवार और दोस्ताना बनाया जा सके। एक और अहम तरीन मौजू वो है नामूस रिसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से कि मगरबी ममालिक ने यह वतीरा बना लिया है कि वो मुसलमानों की दिल आज़ारी के लिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिर ज़मां के ख़िलाफ़ इंतहाई नाजेबा जो अल्फाज या फ़िक्रे बोलते हैं और फिर सरकारी सतह पर उनकी हौसला अफजाई की जाती है। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की ये कोशिश यही है और हर फोरम पर उन्होंने ये मुद्दा उठाया है कि OIC को
اسلامی کانفرنس کو اور اسلامی ممالک کو مل جل کر مغربی ممالک کو یہ باور کروانا چاہیے کہ آپ ہماری دل آزاری نہ کروائیں. اس سے نہ صرف دنیا میں تقسیم ہوتی ہے بلکہ مسلمانوں کے درمیان اور کرسچنوں کے درمیان، عیسائیوں کے درمیان اختلافات اور دشمنی پیدا ہوتی ہے، اور اس کا کسی کو بھی فائدہ نہیں ہوتا. جب آپ دہشت گردی کی بات کرتے ہیں، انتہا پسندی کی بات کرتے ہیں اور عدم برداشت کی بات کرتے ہیں، تو آپ اپنی جو آزادی تقریر اور تحریر کے نام پر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے ناموس رسالت کے خلاف اس طرح کے الفاظ، جملے یا فکرے یا کارٹون شائع نہیں کر سکتے جس سے دنیا بھر کے اربوں مسلمانوں کی دل آزاری ہو. تو یہ ایک اہم ترین موضوع ہے. پاکستان کوشش کر رہا ہے کہ سعودی عرب کو لے کر OIC کے پلیٹ فارم پر ایران اور ترکی اور ملیشیا جیسے ممالک کو ملا کر ایک ایسا لاہ عمل بنایا جائے کہ آئندہ کے لیے جس طرح ایک ہولوکاسٹ کے حوالے سے، یہودیوں کے حوالے سے دنیا میں کوئی بھی بات نہیں کر سکتا، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس رسالت کے حوالے سے بھی کسی بھی ملعون کو کوئی بھی لفظ کہنے کی جرت نہ ہو. توقع رکھنی چاہیے کہ عمران خان کا حالیہ دورہ ہے جو رمضان شریف میں ہو رہا ہے سعودی عرب، نہ صرف کامیاب ہوگا بلکہ اس سے ملت اسلامیہ کے درمیان بھی یکجہتی اور اتحاد اور یگانگت پیدا ہوگی. ناظرین اکرام، آپ سے گزارش ہے کہ میری YouTube چینل ڈاکٹر نذیر صدیقی کو سبسکرائب فرمائیں، اس ویڈیو کو زیادہ شیئر کریں، گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری تمام ویڈیوز آپ دوستوں کی خدمت میں پہنچ سکیں. ناظرین، اگلے ویلاگ تک اجازت. السلام علیکم.